तो इस वीडियो का दावा है कि आप बिना उबासी लिए इस वीडियो को देख ही नहीं सकते। इस बात में कितनी सच्चाई है वो तो इस वीडियो को देखकर ही पता चलेगा। उसके पहले इस वीडियो को सेव करके आप भी ट्राई कर लेना। चलिए शुरू करते हैं। पूरी वीडियो देख के उबासी नहीं आई, आपको आई तो आप कमेंट करके बताओ।